अस्सलाम वालेकुम। आप आए सायराज किचन और आज हम बनाने जा रहे हैं टिक्कियाँ। नॉट ओनली टिक्कियाँ, बीफ दाल की टिक्कियाँ। तो टिक्कियाँ बनाने के लिए हम लोगों को कबाब भी कह सकते हैं, टिक्कियाँ भी कह सकते हैं, कटलेट्स भी कह सकते हैं, जो आपका दिल। तो इनको बनाने के लिए जो चीज़ें चाहिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। चिकन है, हम इसको प्रेशर में ऐड करेंगे। चने की दाल है और ये हमारे पास अदरक है, लहसुन, हरा धनिया, टमाटर, नींबू, हरी मिर्ची, अंडे, प्याज और ये हमारे सारे मसाले हैं जिसमें अजवाइन, लाल मिर्च, हल्दी, सौंफ, गरम मसाला है जिसमें हमने सब कुछ कूट के डाला हुआ है। लौंग है, काली मिर्च है, जायफल है, जवेत्री है और उसके बाद बादियान के फूल हैं। उसके बाद इसमें सफ़ेद मिर्च है और इसके बाद इसमें कलवंजी भी है। ये सफ़ेद मिर्च लहदा से भी रखी हुई है हमने। ये नमक है, ये मेरे पास थोड़ा सा चाट मसाला है और ये ज़ीरा है। ये तमाम चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे और इसको हम प्रेशर लगा देंगे। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। चलें जी, अब सबसे पहले हमने क्या करना है, चने की दाल को लेना और उसको प्रेशर में ऐड कर देना। चलिए प्रेशर में हमने चने की दाल ऐड कर दी है। अब हम इसमें चिकन कह रहे हैं, बीफ है हमारे पास, इसको हम ऐड करेंगे, बीफ को। अब हम इसमें अदरक ऐड करेंगे। ये हमने अदरक डाल दिया। अब हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे। अब हम इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे। आप अपनी चॉइस से डाल लीजिएगा, मैं तो सिर्फ 3 ही डालूँगी। उसके बाद हम इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। स्पाइसेस जो मैंने आपको दिखाए थे वो सारे स्पाइसेस हम इसमें ऐड करेंगे। नमक, मिर्च, हल्दी, ज़ीरा, सौंफ, कलवंजी, सब कुछ, गरम मसाला वगैरह सब कुछ हम इसमें ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ें हमने इसमें ऐड कर दी हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अब हम इसको 10 मिनट का प्रेशर लगा देंगे। ये देखें जी, अच्छी तरह से हमने दाल को गला लिया और बोटियों को भी गला लिया। अब हमने इसको ठंडा कर लिया। अब हम इसको जग में डालेंगे। अच्छी तरह हमने इसका पेस्ट बना लिया। अब हम इसमें एक अंडा ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरह से फिर एक दफ़ा ग्राइंड कर लेंगे। बर्तन को अच्छी तरह साफ़ कर लें। वैसे तो ये ठंडा ही है लेकिन इसको ज़्यादा और ठंडा होने के लिए रख देते हैं, फिर हम इसकी शामियाँ बनाते हैं। ये जी वो मेज़ा, और ये थोड़ा सा हमने घी ले लिया है। हाथों पे हम थोड़ा सा घी लगाएंगे और शामियाँ बनाते जाएंगे।